मा लिखा है कि रोज़े के तीन दर्जे हैं एक है आम लोगों का रोज़ा आम लोगों का रोज़ा रखने से मुराद जैसे हम खाने पीने से रुक जाते हैं ये आम लोगों को रोज़ा है दूसरा खास लोगों का रोज़ा यानी वो सिर्फ़ और सिर्फ पेट को खाने पीने से नहीं बचाते बल्कि साथ ही अपनी आँखों को अपने कानों को अपने हाथों को भी गुनाहों से बचाते हैं ये ख़ास किस्म का रोज़ा है और इसके साथ साथ एक और रोज़ा है ख़ास लोगों का और वो ऐसा रोज़ा रखते हैं कि सिवाय अल्लाह के और कोई काम नहीं करते वही काम करते हैं जो अल्लाह रबालमी को राज़ी करने वाले हों हर वक्त वो अपने आप को अपने रब अजवल की तरफ मतवज रखते हैं ये ख़ास लोगों का रोज़ा होता है तो कम अज कम हम दरम्या दर्जे का तो रोजा रखें कि पेट को भी खाने पीने से बाकी बाज रखें और यूं ही हम अपने आजा का रोजा भी रखें यानी आजा को गुनाहों से बचाएं ताकि हमें रोजे की बरकतें भी नसीब हों पाँच दिन के रोजे ऐसे हैं जो रखना मकरू है तहरीमी है उन पाँच दिनों में मुसलमान को रोजा रखने की इजाज़त नहीं है एक छोटी ईद का दिन ईदालफितर और बाकी चार बड़ी ईद के पहले चार दिन यानी दस तारीख ग्यारह बारह तेरह जुल हिजा याम तशरीक़ कहलाते हैं